जागतिक योगा दिनाच्या आज आपल्या सगळ्यांना खूप खूप शुभेच्छा आजच्या या दहाव्या इंटरनॅशनल योगा डेला उपस्थित राज्याचे लोकप्रिय उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसजी पवन बाहेकर सुरेश यादव जी बी मोरे आणि याचं आयोजन केलं पतांजली सी आय एफ पी टी मिनिस्टर ऑफ टुरिझम मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाईल सर्व मान्यवरांचं मी स्वागत करतो आणि आज आपण सकाळी सहा वाजता आले ना इकडे साडेपाच आणि आज खरं म्हणजे सगळीकडेच आपण योगा डेच्या माध्यमातून मोठे कार्यक्रम घेतले आदरणीय बाबा रामदेव जींच्या माध्यमातून नेहमी दरवर्षी या योगा आयोजन होतं खरं म्हणजे बाबा रामदेवजी खरोखरच या भारतीय संस्कृतीचे राजदूत आहेत असं म्हटलं तर वावग ठरणार नाही आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांनी योगाचं महत्व ओळखलं आणि संपूर्ण भारत नाही तर योग याला विश्वा एक ओख निर्माण कर जो शुरुआत रामदेव बाबा ने की थी उसे हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने वैश्विक स्तर पर पहुंचाने का काम किया इसलिए उनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ बाबा रामदेव जी की धन्यवाद देना चाहता हूँ पश्चिमी संस्कृति भोग पर आधारित जब है जबकि भारतीय संस्कृति हमारी योग पर आधारित है बाबा रामदेव जी का जीवन उनकी दिनचर्या का सबसे बड़ा उदाहरण है उन्होंने यही आदर्श आम भारतीयों और दुनिया के सामने रखा और भारतीय जीवन शैली की दो प्रमुख विशेषताएं हैं। एक है आयुर्वेद और दूसरा है योग और इन दोनों को आम जनता के बीच प्रचारित और प्रसारित करने का काम बाबा रामदेव जी ने शुरू किया और बाबा रामदेव जी उनके सभी सहयोगी सभी साथी टीवी मीडिया का अच्छा उपयोग कर कर भारत में योग को घर घर पहुंचाने का काम उन्होंने किया है और भारतीयों को उत्तम स्वास्थ्य का नया मंत्र दिया और बाबा रामदेव जी ने एक बार फिर भारतीय जड़ी बूटी का कितना महत्व है ये भी साबित किया और इसलिए मैं निश्चित रूप से उनको तय दिल से उनका अभिनंदन करता हूं और हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी अभी अभी कहा यादव जी ने कि श्रीनगर में है श्रीनगर में और पिछली बार हम यहाँ आते तभी भी विदेश में थे शायद और जहां भी रहते हैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी वो वहां योगा डे को कभी नहीं भूलते वो योगा जरूर करते हैं और इसलिए वो एकदम देश की सेवा करने के लिए फिट है और कई लोगों ने उनको क्या किया आपको पता है सब लोग जुड़कर उनको हटाने की कोशिश की लेकिन हटाने वाले हट गए मोदी जी बैठ गए उनको और मजबूत करने का हमें भारत को आगे बढ़ाने का काम आदरणीय प्रधानमंत्री जी करते हैं उनके साथ महाराष्ट्र पूरी मजबूती के साथ खड़ा है और इसलिए बाबा रामदेव जी जैसे लोग इस देश के हर युवा हो बुजुर्ग हो सभी महिलाएं हो माता हो सभी लोगों को योग का जो महत्व है वो महत्व योगा का लोगों के सामने रखने का काम करते हैं और योगा के कई क्लासेस शुरू है ये जो इतना मैं कहूंगा खाली योगा डे के दिन ही हम योगा नहीं करेंगे हर दिन योगा करेंगे योगा एक हमारे जीवन शैली का अविभाज्य अंग बनाएंगे और योगा के माध्यम से हम निरोगी रहेंगे रोगी नहीं बनना है तो योग करना है करो योग और रहो निरोग इसलिए मैं सभी लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं सभी लोगों को सभी लोग अपने आप समय निकालकर सुबह से यहां पर हम कई और कार्यक्रम में गए थे इसलिए यहाँ पर आने को देरी होगी इसलिए आपकी क्षमा चाहते हैं फिर एक बार बहुत बहुत योगा डे के लिए शुभकामनाएं धन्यवाद जय हिंद जय महाराष्ट्र माननीय महाराष्ट्र से हेलो हेलो हाल। महाराष्ट्र से माननीय मुख्यमंत्री श्री एकनाथराव जी, श्री पवन जी, सुरेश यादवजी जी मोरे जी, या ठिकाणी उपस्थित सर्व मान्यवर आणि उपस्थित सर्व योग साधक भगिनी आणि बंधुनो हे खरोखर अतिशय आनंदाची गोष्ट आहे की आंतरराष्ट्रीय योग दिनाच्या निमित्ताने अतिशय ऐतिहासिक अशा गेटवे ऑफ इंडियावर गुरु रामदेव बाबाजी यांची पतांजली आणि त्याचसोबत पोर्ट ट्रस्ट असेल टेक्स्टाईल मिनिस्ट्री असेल अशा विविध संस्था एकत्रित येऊन योग साधनेचा कार्यक्रम या ठिकाणी आपण सर्वांनी संपन्न केला देशाचे प्रधानमंत्री माननीय मोदीजींनी दोन हजार चौदाला आपल्या योगासनाला आंतरराष्ट्रीय महत्व मिळवून दिलं आणि जगातल्या पेक्षा जास्त देशांनी या दिवशी योग साधना करण्याचा निर्णय घेतला आणि आज आपण पाहतोय की आपली अतिशय प्राचीन अशा प्रकारची उपचार पद्धती जी वेलनेसला प्रमोट करते अशा प्रकारची उपचार पद्धती आज जगाने स्वीकारली आहे आणि विशेषतः आज ज्यावेळी मोठ्या प्रमाणात लाइफस्टाइल डिसिजेस आपल्या सर्वांना ग्रसित करतायत त्यावेळी त्याच्यावरचा रामबाण उपाय जर काही असेल तर तो योग आहे तो योग साधना आहे आणि म्हणून आपल्या सर्वांना आंतरराष्ट्रीय योग दिनाच्या शुभेच्छा देतो आणि अशाच प्रकारे आपली योग साधना ही सुरू राहो अशा प्रकारची आपल्या सर्वांना विनंती करतो या चांगल्या कार्यक्रमामध्ये या ठिकाणी निमंत्रित केल्याबद्दल मी आपल्या सर्वांचे मनापासून आभार मानतो आणि माझं बोलणं संपवतो जय हिंद जय महाराष्ट्र